मादा रिंग सील के पास अपने बच्चे को सतह पर अकेला छोड़ने के अलावा और कोई चारा नहीं था। बीते दिनों में यह बर्फ के किसी उभार के अंदर अपनी मान बना सकती थी, पर अब समुद्र इतनी देर से जमता है कि बर्फ सपाट ही रहती है और इसे मजबूरन अपने बच्चे को खुले में छोड़ना पड़ा। बर्फ में आ रहे इन बदलावों के कारण फिलहाल पोलर बेयर्स को फायदा हो सकता है, पर लंबी अवधि में इनके सबसे अहम शिकार की तादाद में कमी आएगी ही। ये नई और सपाट बर्फ बेयर्स के लिए भी जिंदगी मुश्किल बनाती है। ये सील तक चुपचाप पहुंचने के लिए कहीं छिप नहीं सकते, और जिस मां के साथ एक छोटा बच्चा भी हो